आइए आज हम आपको सीलिंग फ़ैन का कॉमन कैसे फाइंड आउट करते हैं उसके बारे में जानकारी देंगे। तो ये हमारा सीरीज टेस्टिंग लैंप ले लिया और देखिए हम किसी 3 वायर इसमें निकले हुए हैं। तो इसमें किसी एक वायर पे देखिए लगाएं। लैंप की कंडीशन देखिएगा, थोड़ा स्लो जल रहा है, कम है। इस पे देखिए थोड़ा सा अब कॉमन कैसे फाउंड होता है। देखिए इस पे पहले की अपेक्षा तेज डार्क लैंप जल रहा है। ऐसे ही सेम दूसरे पे हमारा डार्क जलेगा। देखिए ये भी कुछ डार्क है। और जैसे ही इसको अगर हम दोनों ब्लैक ब्लैक पे लगाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, एकदम इससे कम जलेगा। तो यानी कि इसके अपोजिट वाला जो खाली बचा हुआ रेड वायर, ये हमारा क्या हो गया है, कॉमन हो गया। तो इससे हमारा कॉमन का मतलब रनिंग और स्टार्टिंग वाइंडिंग दोनों को एक में मिला के जोड़ दिया गया है, तो उसी को कॉमन बोलते हैं। और एक रनिंग एक स्टार्टिंग के टर्मिनल बचे हुए हैं तो वो कैपेसिटर इस पर लगा देते हैं और कॉमन पे हम क्या दे देते हैं, फेस की सप्लाई दे देते हैं। और इसको देखिए कितना आसानी से हम इसको फाइंड कर लेंगे, जिससे लैंप हमारा क्या हो रहा है, बहुत स्लो जल रहा है। देखिए इस पर तेज़ जल रहा है। तो इसी यही तरीका है इसका चेक करने का। और आपस में देखिए लैंप पे बहुत डार्क जल रहा है, ऐसे अगर शॉर्ट सर्किट होगा तब। तो इस तरह हम सीलिंग फ़ैन की टर्मिनल को फाइंड आउट करते हैं। ये ऊषा का फ़ैन है और 18 कॉइल इसमें है, रनिंग स्टार्टिंग वाइंडिंग। यदि वीडियो आपको अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिएगा, ताकि वो आसानी से इसको अपने टर्मिनल को फाइंड आउट कर सकें। धन्यवाद दोस्तों।